गुड मॉर्निंग टू ऑल. टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू चैप्टर नंबर 6 फ्रॉम हनीकॉम फॉर क्लास 7. द टाइटल ऑफ द चैप्टर इज एक्सपर्ट डिटेक्टिव्स. स्टूडेंट्स, दिस चैप्टर इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू पार्ट नंबर 1. सो फर्स्टली कम एट द मेन टाइटल. द टाइटल ऑफ दिस चैप्टर इज एक्सपर्ट डिटेक्टिव्स. एक्सपर्ट मीन्स स्पेशलिस्ट, स्किल्ड, मास्टर. एंड डिटेक्टिव्स मीन्स इन्वेस्टिगेटर्स. हु इज डिटेक्टिव? वी नो वेरी वेल दैट डिटेक्टिव इज अ पर्सन हु सॉल्व्स क्राइम बाय इन्वेस्टिगेशन. स्टूडेंट्स, दिस इज अ स्टोरी ऑफ टू सिबलिंग्स, निषाद हुज अनदर नेम इज 7th and Maya. And here is one another character, that is Mr. Nath. And two siblings try to draw out the information about Mr. Nath by guessing his physique, his daily routine, and they try to prove at their own level whether Mr. Nath is crook or not. First part is based on the conversation in between 7th and Maya, and who shared information with each other about Mr. Nath. Now I am going to read chapter, paragraph number 1. Nishad thought that the Mr. Nath was not look like a monster because he was very thin, and he also guesses that maybe he is very poor and can't afford to eat. But Maya was not agree because Maya thought that he's probably got millions of rupees stashed away somewhere in that room. Then Nishad asked Maya, "Do you really think he's a criminal, Maya? He doesn't look like one." Nishad looked doubtful. Maya said, "Of course, he's 1-7, and he's certainly isn't starving. Starving means dying of hunger, bhook se marna. Mr. Mehta told us that Ramesh brings his meal up from the restaurant downstairs." Who is Ramesh? Ramesh is a waiter, a delivery boy, jo daily niche restaurant se khana leke Mr. Nath ke paas jata hai. Mr. Mehta also told them that he doesn't work anywhere. अब बच्चों के मन में फिर से क्वेश्चन राइज होता है. सो हाउ कैन ही पॉसिबली हैव मनी टू पे फॉर फूड? माया सेड, ही मस्ट हैव लॉट्स ऑफ मनी हिडन समवेयर, मे बी इन दैट ट्रंक इन हिज रूम. It is probably full of silver and gold and jewels. Nishad doesn't like Maya's argument and said, "What rubbish?" Rubbish mean bakwas. Nishad interrupted. Interrupted mean interfere. उसे रोकता है. आई नो आई एम राइट स्टूपिड, आई टोल्ड हिम. बाय द वे 7, डिड यू सी हिज स्कार्स? हियर स्कार्स मीन मार्क्स. सी दिस वन, दीज आर द स्कार्स. स्कार्स मीन मार्क्स, निशान. आई कुडंट, इट वॉज टू डार्क, बट आई बेट. I bet mean मैं शर्त लगा सकती हूं. He got them
ड्यूरिंग अ शूट आउट विद द पुलिस और समथिंग. नाउ माया गेसेस कि किस तरह से उसके जो स्कार, उसके फेस पे जो इतने दाग हैं, इतने निशान हैं, वो कैसे होंगे. तो वो फर्स्ट गेस क्या करते हैं, ड्यूरिंग ए शूट आउट विद द पुलिस और समथिंग. मम्मी टोल्ड अस क्वाइट क्लियरली देवर बर्न स्कार्स, निशाद सेड फर्मली. अब उनकी मम्मी क्या है, उनकी मदर क्या है, डॉक्टर बाय प्रोफेशन. तो निशाद माया को बताता है कि भाई मम्मा ने तो क्लियरली बता दिया, वो तो बर्न स्कार, जले के निशान है. माया यहां भी एग्री नहीं करती, माया फिर गेस करती है, परहैप्स द पुलिस हैड टू सेट हिज हाउस ऑन फायर. सेट हिज हाउस ऑन फायर मीन्स आग लगानी पड़ी हो. व्हाई, टू फोर्स हिम आउट, उसे बाहर निकालने के लिए. आई सजेस्टेड, सजेस्टेड मीन एडवाइज्ड. सेवन लुक्ड अनश्योर, अनश्योर मीन नॉट श्योर, यकीन नहीं करता वो. ऑन द मंडे फॉलोइंग ममास बर्थडे सेवन वेंट अलोन विद हर टू द क्लिनिक एट गिरगाम. और माया क्या करती है, माया नहीं जाती, शी वॉज स्पेंडिंग द इवनिंग विद अ स्कूल फ्रेंड. वेन दे रिटर्न्ड निशाद टोल्ड माया ही'd been to see Mr. Nath and I, he felt most annoyed that I hadn't been there. कि उसे बहुत गुस्सा आया कि माया उसके साथ क्यों नहीं थी, माया घर पे क्यों रह गई थी. Annoyed means angry. Furthermore, seventh added that seventh had been quite upset about Mr. Nath's gaunt appearance. Gaunt means sickly. And was sure that he was starving. How? Because he told me that he had knocked loudly on Mr. Nath's door. Who is he? Seventh. Seventh knocked loudly on Mr. Nath's door that evening and said, open the door quickly, Mr. Nath. The man had opened it and asked him. Him means here seventh. Lost another marble? Marble means kanche, jo hum khelte hain bete. He had obviously means clearly, recognized my brother. अब माया सोचती है डेफिनेटली उसने मेरे ब्रदर को आइडेंटिफाइड कर लिया होगा. तो निषाद कहता नो, ही हैड टेकन द मैन्स हैंड इन हिज ओन एंड थ्रस्ट अ बार ऑफ चॉकलेट इनटू इट. देन माया अगेन गॉट एक्साइटेड एंड आस्क्ड, डिड यू गेट ए चांस टू पीक इनटू द ट्रंक. सेवन पीक मीन्स लुक क्विकली एंड सीक्रेटिवली, कि क्या तुमने चुपके से देखा था उसके कमरे में उस ट्रंक को. निशाद लुक्ड डिसअपॉइंटेड, ही डिडंट इवन आस्क मी इन. कि निशाद कहता उसने तो मुझे कहा नहीं कि अंदर आ जाओ. देन ही स्माइल्ड, बट आई फाइंड आउट समथिंग माया. आई वेंट डाउन टू द रेस्टोरेंट वेयर रमेश वर्क्स एंड टॉक्ड टू हिम. माया अगेन बिकेम हैप्पी एंड प्रेज्ड, गुड फॉर यू मिस्टर डिटेक्टिव. आई सेट पैटिंग हिम ऑन द बैक. आई होप यू क्वेश्चन्ड हिम प्रॉपरली. क्वेश्चन्ड मीन इंटरोगेटेड, इंक्वायर्ड, तुमने प्रॉपरली पूछा होगा. सेवेंथ लुक प्लीज्ड, प्लीज्ड हियर हैप्पी, बहुत खुश होना. रमेश टोल्ड मी, अब रमेश के पास जाता है तो रमेश क्या बताता है. रमेश टोल्ड मी दैट ही टेक्स टू मील्स फॉर मिस्टर नाथ एवरी मॉर्निंग एंड इवनिंग एंड टू कप्स ऑफ टी, वन इन द मॉर्निंग एंड वन इन द आफ्टरनून.
नेक्स्ट रमेश बताता है बेटे कि ही इज नॉट वेरी पर्टिकुलर अबाउट व्हाट ही ईट्स. सेम फूड होता है उसका, उसमें ज्यादा वेरिएशन नहीं होती. टू चपातीज, सम दाल एंड अ वेजिटेबल. और मेन क्वालिटी जो मिस्टर नाथ की पेमेंट की है, मिस्टर नाथ पेज कैश एंड टिप्स. वेल, टिप्स होता है जो किसी की सर्विस के लिए हम उसे एक्स्ट्रा मनी पे करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, वेन वी मूव टू रेस्टोरेंट एंड आफ्टर फिनिशिंग आर मील, वी पे अ रिवार्ड टू वेटर फॉर हिज सर्विसेज, दैट इज कॉल्ड टिप्स. नेक्स्ट रमेश बताता है बड़ा स्ट्रेंज फैक्ट. वट इज दैट? ऑलमोस्ट एवरी संडे ही कैरीज टू लंचेस टू मिस्टर नाथ्स रूम. बिकॉज क्यों? सेम मैन इज विद हिम ईच टाइम. अब मैन्स की डिस्क्रिप्शन बताई गई है कि हाउ द मैन लुक्ड. ही इज टॉल, फेयर, स्टाउट एंड वेयर्स स्पेक्टिकल्स. एंड फर्दर मोर द मेन क्वालिटी ऑफ द विजिटर इज दैट विजिटर इज वेरी टॉकेटिव बिकॉज ही टॉक्स अ लॉट. एंड मिस्टर नाथ हु हार्डली स्पीक्स. तो माया बिकम सो हैप्पी आफ्टर नोइंग द इंफॉर्मेशन अबाउट मिस्टर नाथ. आई टोल्ड हिम नाउ दैट वी मेड सम प्रोग्रेस विद आर इंक्वायरीज. वील ऑल हैव टू सॉर्ट आउट ऑल द फैक्ट्स लाइक एक्सपर्ट डिटेक्टिव सो दैट वी कैन ट्रैप द क्रुक. ट्रैप मीन कैच. हाउ डू यू गो ऑन माया? कैसे करोगी? सेवन साइड. साइड मीन डीप. ब्रीथ. हाउ कैन यू पॉसिबली इमेजिन ही इज ए क्रुक? ही लुक्स सो ऑर्डिनरी. ऑर्डिनरी मीन सेवेंथ मानता था कि वो तो बड़ा कॉमन सा इंसान दिखता है, उसकी ज्यादा नीड्स नहीं है. सेम फूड है. अपनी इंफॉर्मेशन के बेस पे वो माया को कन्विंस करने की ट्राई करता है. तो माया कहती है क्रिमिनल कैन लुक क्वाइट ऑर्डिनरी स्मार्टी. आई रिटॉर्टेड. रिटॉर्टेड मीन आंसर्ड. Did you see the picture of Hyderabadi housebreaker in the papers yesterday? He looked like any man on the street. Nishad looked doubtful. Next day, due to the heavy rain, the children could not go to the school because dark clouds accompanied by the blinding flashes of lightning and roaring rolls of thunder burst with all their fury. Fury mean violence. Flooding the streets with a heavy downpour, school was to have reopened after the summer holidays. But no traffic could move through the flooded roads and there was an unexpected holiday. अब वो उस टाइम को यूटिलाइज कैसे करते हैं? I thought I'd spend the time usefully. I sat at my desk in our bedroom with a sheet of paper before me. सी, माया अपने फैक्ट्स को जॉट डाउन करती है बाय सिटिंग ऑन द चेयर नियर द डेस्क. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.